हेलो दोस्तों, सभी को नमस्कार। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं राजस्थान एलडीसी भर्ती के बारे में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता हो दोस्तों, 25 नवंबर को आपका एलडीसी भर्ती का रिजल्ट आ गया है। जैसा हमारे जो आरएसएस के अध्यक्ष स्वामी आलोक राज जी ने पहले ही बता दिया था कि 25 नवंबर को आपका रिजल्ट जारी किया जाएगा, उसी के मुताबिक आपका रिजल्ट जारी हो चुका है। इसमें एक चौंकाने वाली बात आई है, तो वो ये है दोस्तों कि पिछली बार की अपेक्षा इस बार कट ऑफ कई अंक इसमें ज़्यादा गई है। पिछली बार कट ऑफ बहुत कम गई थी, उसकी अपेक्षा इस बार कट ऑफ बहुत ज़्यादा गई है। और दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी देने वाला हूँ। टाइपिंग के बारे में जानकारी आपको पूरी देने वाला हूँ। इसमें टाइपिंग किस तरीके से आपको टाइपिंग करनी है, किस तरीके से आपको टाइपिंग में नंबर लाने हैं, टाइपिंग में क्या क्या होता है। तो सबसे पहले आपको वो बात बता देता हूँ दोस्तों, ये है कि जो 142 क्वेश्चन नहीं है दोस्तों, 142 ये नंबर हैं जो कि 200 में से आए हैं। 200 नंबर में से आपके 42 नंबर 142 नंबर कट ऑफ गई है। आपके दो एग्ज़ाम हुए थे, दो पेपर हुए थे। एक फर्स्ट पेपर हुआ था, एक सेकंड पेपर हुआ था। फर्स्ट पेपर था वो जीके, साइंस और मैथ का था। उसमें 50-50 नंबर प्रत्येक पोर्शन से आए थे। उसके बाद में हिंदी और इंग्लिश का पेपर हुआ था, उसमें 75-75 नंबर, 75 हिंदी के थे, 75 इंग्लिश के थे। तो 150 क्वेश्चन इसमें आए थे, 150 क्वेश्चन इसमें आए थे। प्रत्येक पेपर था वो 100 नंबर का था। फर्स्ट पेपर था वो भी 100 नंबर का था, सेकंड पेपर था वो भी 100 नंबर का था। तो दोनों पेपरों को मिला के 100 इसके 200 नंबर आपके पूर्णांक है। उसमें से आपके 142 आपकी कट ऑफ गई है। तो पहली जानकारी तो ये है, इसको ये आपकी जानकारी मुझे लगता है क्लियर हो गई होगी। 142 क्वेश्चन नहीं है, 142 नंबर हैं। जो 200 नंबर में से 142 नंबर पे आपकी जनरल की कट ऑफ गई है। ईडब्ल्यूएस की 132 गई है, ओबीसी की 138 गई है, एससी की 118, एसटी की 110। इस तरीके से दोस्तों आपकी कट ऑफ गई है 200 नंबर में से। अब दोस्तों बात करते हैं टाइपिंग के बारे में। तो टाइपिंग है दोस्तों 100 नंबर की रहने वाली। इसमें 100 नंबर की टाइपिंग में से 50 की तो एफिशिएंसी टेस्ट रहता है आपका, और 25-25 नंबर की इसमें हिंदी की टाइपिंग रहती है, 25 नंबर की इंग्लिश की टाइपिंग रहती है। इस तरीके से आपके 100 नंबर जो टंकण परीक्षा है उसके रहते हैं। मतलब टाइपिंग टेस्ट के लिए 100 नंबर की आपकी टाइपिंग टेस्ट रहता है। उसमें 50 नंबर की एफिशिएंसी टेस्ट, 25-25 की हिंदी और इंग्लिश की टाइपिंग। अब दोस्तों, टाइपिंग की भी क्वालिफाई की वो कैटेगरी इसमें क्राइटेरिया इसमें रखा है। अगर 100 नंबर में से आपके 50 नंबर की तो टाइप एफिशिएंसी है, 50 में से 18 नंबर आपको क्वालिफाई होने के लिए मेरिट में अगर आपको शामिल होना है तो कम से कम 18 नंबर तो एफिशिएंसी में आपके होना ज़रूरी है। और 25 नंबर की हिंदी की टाइपिंग रहती है, 25 की इंग्लिश की टाइपिंग रहती है। 25 में से 9 नंबर कम से कम इसमें लाना ज़रूरी है प्रत्येक में। 25 में से 9 नंबर हिंदी में भी लाना ज़रूरी है, 25 में से 9 नंबर इंग्लिश में भी लाना ज़रूरी है। हाँ, अगर 25 में से 25 नंबर आ रहे हैं वो बहुत अच्छी बात है आपकी। लेकिन अगर क्वालिफाई होना है, कम से कम क्वालिफाई होना है, जैसे आपके रिटन में अच्छे नंबर आ रहे हैं लेकिन आपको टाइपिंग नहीं आती है, तो टाइपिंग कम से कम 9 नंबर क्वालिफाई होने के लिए तो 9 नंबर होना ज़रूरी है आपके। तो 9 नंबर इसमें, 9 नंबर इसमें, 18 नंबर ये, 18 इसमें, 36 नंबर तो आपके 100 में से क्वालिफाई मार्क्स हो गए। लेकिन 36 नंबर तीनों को मिला के एफिशिएंसी, हिंदी और इंग्लिश मिला करके, मतलब 36 नहीं, 36 नंबर तो ऐसे हो रहे हैं क्वालिफाई मार्क। लेकिन ये है इसमें 25 में से 9 इसमें हिंदी में लाना ज़रूरी है, 25 में से 9 इंग्लिश में भी लाना ज़रूरी है, और 50 में से 18 एफिशिएंसी टेस्ट में भी लाना ज़रूरी है। तो प्रत्येक पोर्शन में आपको क्वालिफाई होना बहुत ज़रूरी है। दूसरी बात करते हैं दोस्तों, जो कट ऑफ गई है 142 जनरल की, कम से कम इसमें 90 नंबर आप जोड़ लो, ये आपकी मेन कट ऑफ रहेगी, फाइनल कट ऑफ ये रहेगी। 90 नंबर इसमें जोड़ लो दोस्तों, क्योंकि एवरेज इसमें ज़्यादा हार्ड टाइप नहीं रहती है, ज़्यादा हार्ड टाइप इसमें नहीं रहती है।
सिंपल पैराग्राफ इसमें आते हैं, हिंदी का भी सिंपल आता है, इंग्लिश का भी सिंपल आता है, ज़्यादा हार्ड पैराग्राफ इसमें नहीं आया अभी तक। तो एफिशिएंसी टेस्ट की बात करें दोस्तों, एफिशिएंसी टेस्ट 50 नंबर का रहता है। 50 नंबर में से आप थोड़ा सा भी अगर कंप्यूटर के बारे में आपको जानकारी होगी, थोड़ी सी भी आपको जानकारी होगी कंप्यूटर के बारे में, तो 50 में से 50 में से आप 50 नंबर भी ला सकते हो। एफिशिएंसी टेस्ट में होता क्या है दोस्तों, आपको एक हार्ड कॉपी में आपको पेपर दे दिया जाएगा और कंप्यूटर स्क्रीन आपके सामने होगी, वहाँ पे एक पैराग्राफ होगा। उस पैराग्राफ पे आपको जो भी इस हार्ड कॉपी में जो क्वेश्चन लिखे रहते हैं, पेपर सेट दिया जाएगा आपको, ठीक है। जो भी क्वेश्चन इसमें लिखे रहते हैं कि आपको ये करना है, जैसे वाटर मार्क अप्लाई करो, फर्स्ट लाइन पे सुपरस्क्रिप्ट अप्लाई करो, सेकंड लाइन पे उसको बोल्ड करो, इटैलिक करो, इस तरीके के आपके ज़्यादा हार्ड इसमें नहीं रहता। थोड़ी सी नॉर्मल जानकारी अगर कंप्यूटर के बारे में आपको होगी तो आप अच्छे नंबर एफिशिएंसी टेस्ट में ला सकते हैं दोस्तों। और टाइपिंग आपकी 50 नंबर की 50 की स्पीड अगर आपकी इंग्लिश में आ रही है तो आपकी टाइपिंग में पूरे नंबर आ सकते हैं। अगर 50 की स्पीड आपकी इंग्लिश में आ रही है और 25 नंबर की आपकी टाइपिंग इंग्लिश की, तो आपके 25 में से 25 नंबर आपके आ जाएंगे। 50 की स्पीड नेट है, ये ग्रॉस नहीं है। अगर नेट स्पीड आपकी 50 आ रही है तो 25 नंबर इंग्लिश में आ जाएंगे। 40 की स्पीड अगर आपकी हिंदी में आ रही है, नेट स्पीड, ग्रॉस स्पीड नहीं, नेट स्पीड अगर आपकी 40 हिंदी में आ रही है तो 25 में से 25 नंबर हिंदी में। तो दोस्तों बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके एफिशिएंसी टेस्ट में भी 50 नंबर आ जाते हैं और पूरे पूरे नंबर जो टाइपिंग में भी ले लेते हैं। 25 इंग्लिश के हो गए, 25 हिंदी के, 100 नंबर की उनकी टाइप हो जाती है। तो 142 प्लस 100, 242 नंबर, 242 नंबर जनरल कट ऑफ तो आप एवरेज मान लो दोस्तों। यहाँ पे आपका सिलेक्शन श्योर है 242 नंबर पे, लेकिन चांसेस इतने भी रहते हैं दोस्तों। 142 नंबर में 90 नंबर जोड़ दो, आपके 232 नंबर तक आप ले आओगे। तो फुल चांस तो नहीं कह सकते, लेकिन ज़्यादा चांस रहते हैं कि आपका सिलेक्शन होने की संभावना पूरी रहती है। ऐसे ही हर एक कैटेगरी के जोड़ लो। जनरल के 142 हैं तो 232-35 के समथिंग आपके नंबर टोटल हो जाएंगे, तो सिलेक्शन है आपका। ऐसे ही EWS में जोड़ लो, ऐसे ही OBC में जोड़ लो, SC ST सभी कैटेगरी का यही मतलब मामला आपको देखने को मिलेगा। 90 नंबर तो टाइपिंग, ये जो 100 नंबर की जो रहती है टाइपिंग और एफिशिएंसी, 90 नंबर तो आप एवरेज मान के चलोगे। आजकल के हर कैंडिडेट टाइपिंग सीख रहा है। एफिशिएंसी टेस्ट के बारे में मतलब कंप्यूटर के बारे में उसको जानकारी अच्छी हो गई है, तो एफिशिएंसी टेस्ट में भी पूरे नंबर आ सकता है। तो यही है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अब आपको बता देता हूँ ये वीडियो। इंग्लिश में आपके 25 में से 9 नंबर आ रहे हैं तो इंग्लिश में क्वालिफाई हो गए। इंग्लिश की टाइपिंग में 25 में से 9 अगर हिंदी में आ रहे हैं तो क्वालिफाई। एफिशिएंसी टेस्ट 50 की रहती है, 50 में से आपके 18 नंबर आ रहे हैं तो आप क्वालिफाई हो। टोटल नंबर 100 रहता है और क्वालिफाई मार्क्स 36 रहते हैं। 36 ऐसे होने चाहिए, प्रत्येक पोर्शन में कम से कम अंक होने चाहिए। ऐसे नहीं है कि आप एफिशिएंसी टेस्ट में 36 ले आए, इनमें 4-5 नंबर ले आए और आपके 36 हुए, ऐसे नहीं है। इंग्लिश में 25 में से 9 नंबर लाना ज़रूरी है, तभी इंग्लिश में क्वालिफाई होगा। अगर एक में भी अगर क्वालिफाई नहीं हो पाते तो आप फाइनल मेरिट जो आएगी उसमें आपको शामिल नहीं किया जाएगा। तो इंग्लिश में 25 नंबर की टाइपिंग रहती है, 9 नंबर चाहिए। हिंदी की 25 नंबर की टाइपिंग रहती है, 9 नंबर उसमें चाहिए। एफिशिएंसी टेस्ट है 50 का, उसमें कम से कम 18 नंबर होने चाहिए आपको क्वालिफाई होने के लिए। और दोस्तों एक और बात और बता देता हूँ, 50 नंबर की नेट स्पीड में पहले बता चुका हूँ, इस बारे में और बता देता हूँ। 50 नंबर की अगर नेट स्पीड आपकी इंग्लिश में आ रही है तो 25 नंबर आपके पक्के हैं इसमें। और 40 नंबर की
40 की स्पीड आपकी हिंदी में आ रही है, नेट स्पीड, ग्रॉस से मतलब नहीं है, नेट स्पीड 40 की आ रही है, तो आपकी हिंदी में भी 25 नंबर पूरे हैं। और थोड़ी सी जानकारी आपको कंप्यूटर के बारे में हुई तो 50 नंबर एफिशिएंसी टेस्ट, 50 नंबर एफिशिएंसी टेस्ट में भी आप ला सकते हैं। तो 100 नंबर तो जो नॉर्मल लड़का रहता है कंप्यूटर में थोड़ी सी जानकारी हुई उसको ला ही सकता है। तो कट ऑफ में आप दोस्तों जो भी कट ऑफ गई है, ऐसे जनरल की 142 गई है, जनरल की 142 गई है, तो उसमें 90 नंबर ऐड कर लीजिए, उसके समथिंग आपकी कट ऑफ रहेगी। ओबीसी की 138 गई है, उसमें आप 90 नंबर ऐड कर लीजिए, उसी की समथिंग आपकी कट ऑफ रहेगी। कंपटीशन बहुत हाई हो चुका है दोस्तों, और कंप्यूटर के बारे में जानकारी आजकल हर स्टूडेंट को मिलती है, टाइपिंग भी आजकल हर बच्चा कर रहा है, तो इतनी कट ऑफ जानना तो लाजमी है। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, अगले वीडियो में फिर कोई जानकारी होगी तो फिर से हम एक वीडियो बनाएंगे, उसमें फिर से आपको एलडीसी के बारे में, सैलरी वगैरह ये सब चीज़ के बारे में आपको पूरी जानकारी देंगे। तो दोस्तों धन्यवाद, जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों।